ये इसके डीसी वोल्ट 70-71 वोल्ट आ रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पे मैं आपको एम्पेयर भी चेक करवाता हूँ। ये देखें, ये फुल एम्पेयर पे ये पोजीशन है, ठीक है। ये इसकी IGBT लगी हुई है 2, ठीक है। ये वोल्टेज इसके आ रहे हैं 257 वोल्ट। ये हालांकि यहाँ पे इसके होने चाहिए तकरीबन ये 250 की रेंज पे है। अब इसकी वेल्डिंग चेक करते हैं। ये देखें दोस्तों, ठीक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आबिद अली DTV एक्सपर्ट की जानिब से एक और वीडियो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ। दोस्तों, मेरे पास एक DC वेल्डिंग मशीन आई है, 250 एम्पेयर की है। इसमें मसला ये है कि जब इसको वेल्डिंग करते हैं इसके साथ, तो राड को प्रॉपर वेल्डिंग राड से नहीं करता, बिल्कुल हल्की स्पार्किंग होती है और लोड भी नहीं उठाता। तो इसको मैं ऑन करता हूँ दोस्तों, ऑन करके चेक करता हूँ इसको। ये मैंने इसको ऑन कर दिया। ये आप देख सकते हैं जैसा कि 250 एम्पेयर तक है, ठीक है। तो मैं इसको लगाता हूँ क्लैम्प मीटर, इससे चेक करते हैं कि ये कितने एम्पेयर ले रहा है। और इसके आपको वोल्टेज भी चेक करवाता हूँ दोस्तों। ये आप देख सकते हैं ये इसके DC वोल्ट 70-71 वोल्ट आ रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पे इसके आप एम्पेयर चेक करेंगे हम, एम्पेयर की क्या पोजीशन है। तो अब ये राड की पोजीशन भी देखिएगा आप, और यहाँ पे मैं आपको एम्पेयर भी चेक करवाता हूँ। ये देखें, ये फुल एम्पेयर पे ये पोजीशन है, ठीक है। और यहाँ पे एम्पेयर देखें, टोटल 100 एम्पेयर से ऊपर नहीं जा रहा, 100 एम्पेयर से ऊपर नहीं जा रहा, ठीक है। ये और एम्पेयर आप ये देखें, ये फुल है। हालांकि इसको यहाँ पे राड की वेल्डिंग सही करनी चाहिए, लेकिन नहीं कर रहा। तो दोस्तों, इसको चेक करते हैं, खोल के इसकी पोजीशन देखते हैं, और वीडियो को आखिर तक देखें ताकि आपको इसकी मुकम्मल मालूमात मिल सके। ये दोस्तों, ये मैंने इसको खोल लिया। खोलने के बाद इसको चेक करते हैं क्या मसला है। ये इसके डायोड लगे हुए हैं, आउट के जो डायोड होते हैं DC, जो आगे आउटपुट करते हैं, आउटपुट पे लगे हुए हैं, ठीक है। ये ठीक है, ये भी ठीक है। ये इसकी IGBT लगी हुई है 2, ठीक है। ये देखें दोस्तों, ये ठीक है। ये भी ठीक है दोस्तों। अब इसमें बाकी मुझे अभी इसमें मसला नज़र नहीं आ रहा। तो यहाँ पे मैन कैपेसिटर के ऊपर वोल्टेज देखते हैं। बंद हुए अगर वोल्टेज चार्ज नहीं है तो फिर इसको जो है बदर रेंज पे चेक करते हैं, डायोड रेंज पे। अच्छा, ये देखें दोस्तों, ये एक कैपेसिटर यहाँ पे जो है ना, इसका कैपेसिटर अपनी वैल्यू नहीं बता रहा, ठीक है, चार्ज होने के बावजूद। और दूसरा कैपेसिटर वैल्यू बता रहा है इसका। ये देखें, अभी चार्ज होके जा रहा है। ये 2 कैपेसिटर इसके पैरेलल पे लगे हुए हैं, ठीक है। अब इन कैपेसिटर को खोल के चेक करते हैं। खोलने से पहले बल्कि इसके वोल्टेज चेक करते हैं, वोल्टेज की क्या पोजीशन है, क्या आया DC वोल्टेज यहाँ पे पूरे आ रहे हैं या नहीं। तो मैं इसको सीरीज़ पे लगाता हूँ दोस्तों। जब भी आप वोल्टेज चेक करें, कोशिश करें आप सीरीज़ पे चेक करें। ये देखें दोस्तों, ये वोल्टेज इसके आ रहे हैं 257 वोल्ट। हालांकि यहाँ पे इसके होने चाहिए तकरीबन 300 वोल्ट 320 वोल्ट के रेंज पे होने चाहिए, या इसके लगभग। तो 257-58 वोल्ट आ रहे हैं। ये वोल्टेज इसके कम आ रहे हैं दोस्तों। पहले इसको चेक करते हैं वोल्टेज कम क्यों आ रहे हैं।
वोल्टेज कम होने की जो वजह है, कैपेसिटर डी वैल्यू हो जाए तब भी मसला होता है, और कैपेसिटर के पॉइंट सही से ना लगे हों तब भी मसला होता है। तो क्या करते हैं, ये वोल्ट कैपेसिटर इसके अंदर लगे हुए नहीं चेक होंगे, कैपेसिटर पहले बाहर निकाल के चेक करते हैं, फिर उसके बाद अगले स्टेप पे जाते हैं। कैपेसिटर को डिस्चार्ज कर लेते हैं और कैपेसिटर को बाहर निकालते हैं। ये कैपेसिटर दोस्तों 450 वोल्ट 470 माइक्रोफैराड का है, ठीक है। तो पहले इसको डिस्चार्ज करते हैं। ये मेरे पास एक टेस्टर है जिससे मैं कैपेसिटर की वैल्यू चेक करूँगा। अगर आपके पास टेस्टर ना भी हो तो एहतियाती तौर पे आप कैपेसिटर को निकाल के उसकी जगह पे आप दूसरा कैपेसिटर लगा के चेक कर सकते हैं। ये देखें दोस्तों कितना बता रहा है, ये बता रहा है जी 41 नैनो फैराड। इसका मतलब है कि ये कैपेसिटर इसकी वैल्यू ख़त्म हो गई है। अब इस एक दूसरा कैपेसिटर भी हम इसका निकालते हैं कि उसकी क्या पोजीशन है। ये दोस्तों दूसरा कैपेसिटर मैंने निकाल दिया है। इसको पहले डिस्चार्ज करते हैं। डिस्चार्ज करने के बाद अब इसकी वैल्यू चेक करते हैं। ये देखें दोस्तों 425 माइक्रोफैराड का है, ठीक है। इसका मतलब है ये थोड़ा सा तकरीबन कमज़ोर हुआ है, बिल्कुल कमज़ोर नहीं हुआ। तो इसका क्या करेंगे कि ये कैपेसिटर और ये अब एक पे लोड पड़ा रहा है, उस वजह से दूसरा भी कमज़ोर हो जाता है। हम क्या करेंगे, इस कैपेसिटर को हम नहीं लगाते। और दूसरे नंबर पे ये देखें दोस्तों, जो आपको मैं कह रहा था कि एक कैपेसिटर की वैल्यू बता रहा है दूसरे की नहीं बता रहा है, ये देखें ये इसका प्रिंट ऊपर से टूटा हुआ है। क्योंकि आप जब भी चेक करें इनको कनेक्शन को पॉजिटिव के साथ बोलना चाहिए और नेगेटिव के साथ बोलना चाहिए। और ये नेगेटिव इस ब्रिज के नेगेटिव के साथ, और इसका नेगेटिव ब्रिज के नेगेटिव के साथ, और इसका पॉजिटिव ब्रिज के पॉजिटिव के साथ बोलना चाहिए, ठीक है। इसका मतलब है प्रिंट ओके है। अब क्या हुआ है कि इसका ये देखें ये प्रिंट मिस आउट हुआ है। यहाँ पे इसका पॉजिटिव का जो कनेक्शन है एक कैपेसिटर का नहीं बता रहा था, दूसरी वजह से जो है एक कैपेसिटर के लोड पड़ने की वजह से जो है ना इसका दूसरा कैपेसिटर जो है वो डी वैल्यू हो गया। तो हम क्या करेंगे, इसको जो है मैं नया कैपेसिटर दिखाता हूँ आपको। ये दोस्तों मेरे पास एक फ्रेश कैपेसिटर है 450 वोल्ट 560 माइक्रो फैराड का। तो मैं क्या करूँगा, इसकी आपको पहले वैल्यू चेक करवाता हूँ टेस्टर के साथ। ये देखें दोस्तों 567 माइक्रो फैराड, यानी ये जितनी वैल्यू इसकी है उतनी वैल्यू तकरीबन बता रहा है। थोड़े बहुत पॉइंट ऊपर नीचे हों तो कोई मसला नहीं। मैं क्या करूँगा, इस एक कैपेसिटर को मैं लगा के चेक करता हूँ, क्योंकि ये एक कैपेसिटर उससे थोड़ा सा एक कैपेसिटर से ज़्यादा है। क्योंकि अब मैं ये दोनों लगाऊंगा तो फिर दूसरा फिट नहीं आएगा। सिर्फ लगा के इस सारे सिस्टम को पहले ओके करूँगा, उसके बाद अगली पोजीशन देखूँगा कि आगे अगर मसला नहीं है तो फिर उसके बाद इसका जो कनेक्शन है मैं फिर दोबारा बना के दूसरे कैपेसिटर की जगह बनाऊँगा। ये एक कैपेसिटर के ऊपर भी चलना चाहिए जब अगर इसका फॉल्ट आगे नहीं हुआ तो मैं इसको एक कैपेसिटर फिट करता हूँ। जी दोस्तों, ये मैंने कैपेसिटर लगा दिया है। ये एक कैपेसिटर फिट करके इसके बाद इसका ये मैंने यहाँ से ये ब्रिज के पॉजिटिव के ऊपर ये प्रिंट मैंने बना दिया है, ठीक है। ये आप देख सकते हैं दोस्तों।
ये ब्रिज के पॉजिटिव से कैपेसिटर के पॉजिटिव पे और ये नेगेटिव इसका ब्रिज के ऊपर डायरेक्ट लगा हुआ है। तो ये एक कैपेसिटर हमने लगाया, एक कैपेसिटर को अब इसके वोल्टेज वगैरह चेक करते हैं। तो इसको अब ऑन करके इसकी पोजीशन देखते हैं कि क्या पोजीशन है इसकी। एहतियाती तौर पे इसके ऊपर हम ढक्कन लगा देते हैं। ठीक है दोस्तों, ये डीसी एम्पेयर मीटर हमने लगा दिया। अब इसको जो है चला के हम वेल्डिंग करके चेक करते हैं। ये 250 की रेंज पे है। अब इसकी वेल्डिंग चेक करते हैं। ये देखें दोस्तों, ठीक है। अब इसकी क्या पोजीशन है वेल्डिंग की। अब ये वेल्डिंग इसकी जो है कैसी हो रही है, ठीक है। पहले ये काम नहीं था इसका। तो दोस्तों इसका मतलब है ये यहाँ पे इसके जो कैपेसिटर हैं, ये कैपेसिटर इसके डी वैल्यू हो गए थे, जिस वजह से जो है ना ये मसला बन गया था, लोड नहीं उठा रहे थे। तो बहुत शुक्रिया दोस्तों वीडियो को आखिर तक देखने का। इंशाल्लाह दोबारा हाजिर होंगे आपकी खिदमत में एक नई वीडियो लेके। दुआओं में याद रखें। अस्सलाम वालेकुम।